हैं, बहुत ज़्यादा ईचिंग चलती है, या आपको एक्जिमा की समस्या है, या आर्टिकेरिया की समस्या है, ये किसी चीज़ के संपर्क में आने से होती है, तो इसका मतलब है कि आपको एलर्जी है। अब वो किसी भी चीज़ से आपको हो सकती है। आपको पता है कि आपकी एलर्जी आपको किस चीज़ से, और ना पता है तो आप देखिए कि आपको वो चीज़ कब हो रही है, किस चीज़ के संपर्क में या किस चीज़ को खाने से वो समस्या शुरू हो रही है, उस चीज़ से आपको एलर्जी है। एक तो उससे बच के रहें, और दूसरी चीज़ उसको ख़त्म करने की जो दवा है, जो धीरे धीरे करके आपकी एलर्जी को पूरी तरीके से ख़त्म कर देगी दोस्तों, वो दवा जो है होम्योपैथी में, उस दवा का नाम है हिस्टामिनम। हिस्टामिनम नाम की जो मेडिसिन है वो हम क्लिनिक पे डाइल्यूशन के फॉर्म में यूज़ करते हैं, लिक्विड फॉर्म में यूज़ करते हैं दोस्तों। आप सबसे भी सलाह दूंगा कि लिक्विड फॉर्म में यूज़ करेंगे तो ज़्यादा अच्छा है। मान